अपना नेक्स्ट वाला वीडियो ये है अपना, ये है क्लच प्लेट का। अभी हमें खोले हैंगे, सबको लेटेस्ट वीडियो मिल जाएगा प्ले लिस्ट में पैसन के नाम से। क्लच प्लेट फिट कैसे करते हैं आपको मिल जाएगा ये। तो क्लच प्लेट की एमआरपी देख लो आप, लिखा हुआ नहीं, वॉल साइड ये ठीक है दोस्तों। वॉल साइड इसका अपना क्लच प्लेट देखते हैं इसकी एमआरपी, तो आप देख लो वॉल साइड की कितने का है कंपनी का, 410 का वॉल साइड। वॉल साइड हमारे पड़े होंगे, ये होते हैं वॉल साइड इसके। 2 वॉल लगते हैं इसमें, आउटलेट और इनलेट, सलाथा साइड और कार्बेटर का साइड, ठीक है दोस्तों। 2 वॉल लगेंगे और इसकी होती है छोटी छोटी साइकिल होती है जो लगती है अपनी हेड में लगती है। और इसकी एमआरपी देख लो, जैसे कि लिखा हुआ है इसमें वॉल किट में सेट आता हुआ 410 का है, कंपनी के जेन्युइन पार्ट्स, ओरिजिनल हीरो पार्ट्स है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो बताएंगे आपको।